क्या आपको पता है कि ब्रह्मांड में एक ऐसा ग्रह है जहां हीरे की बारिश होती है? हाँ, आपने सही सुना। नेपट्यून और यूरेनस पर बारिश की बूंदें हीरे बनकर गिरती हैं। वहां का अत्यधिक दबाव और तापमान कार्बन को डायमंड में बदल देता है। मतलब आसमान से हीरों की बरसात होती है। लेकिन रुकिए, ये जितना खूबसूरत लगता है उतना ही खतरनाक भी है। वो हीरे इतनी तेजी से गिरते हैं कि अगर वो धरती पर होते तो किसी भी शहर को मिटा सकते थे। सोचिए, अगर इंसान कभी वहां पहुंचे तो क्या हीरे हमारी करेंसी से भी सस्ते हो जाएंगे? शेयर कीजिए उस दोस्त के साथ जो हीरे पहनने का शौकीन है।